हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं व्लॉग करने वाली हूँ और क्योंकि आज मैं कहीं बाहर जा रही हूँ इसलिए मैंने सोचा चलो व्लॉग कर लिया जाए, क्योंकि घर पे ऐसा कुछ ज़्यादा हो नहीं पाता जिसमें कि आप लोगों को भी व्लॉग में मज़ा आए। इसलिए मैं आज जा रही हूँ आइकिया। आइकिया जा रही हूँ मैं, थोड़ा सा चिटपुट घर का सामान लेना और जस्ट ऐसे ही घर में बैठे बैठे क्या करना है यार, थोड़ा आउटिंग हो जाएगी, इसलिए आइकिया जा रही हूँ घूमने के लिए और आप लोगों को भी वहाँ लेके चलूँगी। और आज मैंने कुछ खास नहीं पहना है, ये शर्ट पहनी है और नीचे ये पहना हुआ है और लोअर में। चलिए जल्दी से मैं आप लोगों को लेके जाती हूँ। पहले मुझे बैंक जाना है, बैंक में थोड़ा सा काम है और उसके बाद मैं जाऊँगी आइकिया। तो जल्दी से चलते हैं आइकिया और फिर मिलते हैं वहीं पहुँच के। आइकिया की पार्किंग तक पहुंच चुके हैं, देख सकते हैं आप। और सामने में आइकिया ब्लू कलर का जो आपको दिख रहा है ये आइकिया है। और ये आइकिया जो है एक इंटरनेशनल ब्रांड है और जहाँ पे आपके घर के जो भी हाउस होल्ड चीज़ें आपको चाहिए होती हैं, बर्तन से लेके फ्रिज तो नहीं, सॉरी फ्रिज नहीं मिलता, बट बेड, सोफ़ा वगैरह ये सब, कर्टन्स और ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। और इसके प्राइसेस काफ़ी अच्छे होते हैं, बट इसमें एक लॉस होता है कि इंस्टॉलेशन के भी आपको चार्जेस देने पड़ते हैं। जैसे मैंने यहाँ से एक टेबल लिया था तो उसके इंस्टॉलेशन के भी मैंने चार्जेस पे किए, फिर डिलीवरी के चार्जेस पे किए, सो वो सब पे करने पड़ते हैं। अदरवाइज़ और जगहों से यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्राइस होता है। तो वैसे तो मुझे आज ये नहीं लेना है, वो सब नहीं लेना है, बट थोड़ा बहुत सामान लेना है और ऐसे ही थोड़ा घूमने के लिए, इसलिए मैंने कहा चलो चलते हैं। और ऑलमोस्ट आई एम देयर। और इसके साथ ही एक मॉल भी है पीछे करके, फेस्टिवल, आई थिंक फेस्टिवल मॉल कुछ ऐसा बोलते हैं, तो वो भी है। चलिए चलते हैं इसके अंदर। एंट्रेंस ऑफ आइकिया। चलो तो चलते हैं जल्दी से और देखते हैं क्या क्या है यहाँ पर और क्या क्या मिलता है। तो इस तरह से ये चीज़ें हैं, उसके कोड नंबर्स हैं, आप देख सकते हैं कोड नंबर्स हैं, ये कोड नंबर्स हैं, ये नोट करना है आपको। 10 प्राइस है, जो बड़ी ये चीज़ आप उठा के ले जा सकते हैं, बट जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं उसका जस्ट आपको ये चीज़ नोट करना है और कस्टमर केयर पे जाके आपको उसके चीज़ का ऑर्डर करना है, मीन्स बोलना है कि लेके आइए, तो वो लेके आएंगे। एंड आई डोंट नो व्हाट इज़ दिस, बट बड़ा अच्छा दिखता है। ओके, आई कांट ओपन इट आई थिंक। सो इस तरह से ये सब चीज़ें इन्होंने सजा भी रखी हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंगली देख सकते हैं कैसा लगता है ये। सेक्शन है ये मेरा बहुत फेवरेट सेक्शन है, बिकॉज़ ओह माय गॉड, इस सेक्शन में आती इतनी खुशबू आती है, क्योंकि ये जो सेक्शन है ये कैंडल्स, जो सेंट वाली कैंडल, फ्रेगरेंस वाली कैंडल्स होती हैं उसका सेक्शन है। और क्या बढ़िया बढ़िया से खुशबू आ रही है यार, मन तो कर रहा है इन कैंडल्स को ही खा डालूँ। हे गाइस, तो बहुत देर बाद आप लोग को मेरी शक्ल देखने को मिली होगी।
बिकॉज अगर मैं ऐसे बातें करती वहाँ पर तो लोगों को लगता कोई पागल घूम रही है, इसलिए मैं बात नहीं करी। अभी मुझे शर्म आ रही है बात करते हुए। बट फाइनली मैंने सामान ले लिया IKEA से और मैं घर जाके आप लोग को दिखाऊंगी कि मैंने क्या लिया है। और अब मैं जा रही हूँ कारफोर में देखने के लिए कुछ और सामान। मुझे एक और चीज़ लेनी थी जो मुझे IKEA से नहीं मिली, बट आई थिंक मुझे वो कारफोर से मिल जाए। सो लेट्स गो। जिसका नाम है मिनीसो करके नाम है और एक कोरियन ब्रांड है। और यहाँ पर यार इतने ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, स्किन केयर है और सब कुछ है, मीन्स काफ़ी कुछ है। मैंने आप लोग को दिखा चुकी हूँ, बहुत मज़ेदार। और प्राइजेस तो अमेजिंग प्राइजेस आप लोग वो भी देख चुके होंगे। बहुत ही कम दामों पे इतनी सही चीज़ें मिल रही है। और यार कोरिया की चीज़ें तो मस्त होती हैं। आप मेरी शक्ल और बाल देख सकते हैं क्या हाल हो चुका है। तो चलिए देखते हैं और क्या क्या है। मैं थोड़ा बहुत ही सिलेक्ट कर चुकी हूँ, बट अभी नहीं दिखाऊंगी, बाद में दिखाऊंगी घर जाके। तो बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए इस वीडियो को। हे गाइस, सो मैं अभी घर वापस आ चुकी हूँ। वैसे आए हुए तो थोड़ी देर हो चुकी है और हम लोग डिनर भी कर चुके हैं। हम लोग जल्दी डिनर कर लेते हैं। तो अभी 8:30 बज रहे हैं और हम डिनर कर चुके हैं। तो आइए मैं दिखाती हूँ कि मैं क्या क्या लेके आई। सबसे पहले मैं IKEA गई थी, तो मैं दिखाती हूँ IKEA से मैंने क्या लिया है। तो IKEA का पैकेज कुछ इस तरीके का है। बहुत सही है कि ये लोग प्लास्टिक का पैकेट नहीं देते हैं, अदरवाइज़ दुबई में बहुत ज़्यादा प्लास्टिक की पैकेट्स को यूज़ किया जाता है। सो वहाँ से मैं एक ये कुशन लेके आई हूँ, पिलो, जो कि काफ़ी सॉफ्ट है और मैं इस पिलो को लेने वाली हूँ। और ये पिलो मुझे मिला है 19 दिरहम का। देन मैंने लिया है ये ये है यहाँ से नहीं दिखा होगा तो यहाँ से दिखाती हूँ। ये कुछ इस तरीके से है, और ये मेरा है लॉन्ड्री बास्केट। मेरी लॉन्ड्री बास्केट जो था वो ख़राब हो गया था, टूट गया था तो मैं ये लॉन्ड्री बास्केट लेके आई हूँ। देन मैंने बाय किया है वहाँ से ये वो लॉन्ड्री बास्केट जो है वो 9 दिरहम की आई है। और ये मैंने लिया है कप के नीचे रखने के लिए। देख सकते हैं आप, मैं कई बार ग्रीन टी पीती हूँ ना, तो शीशा जो है वो गंदा हो जाता है पानी की वजह से। तो इसके ऊपर मैं रख दूँगी ना कप को, तो वो नीचे गीली नहीं होगी जगह, और चाहूँ तो इससे ढक भी सकती हूँ उस चीज़ को। और ये मैं 7 दिरहम का लेके आई हूँ। देन अमेजिंग कैंडल लेके आई हूँ मैं। एक ये एप्पल की फ्रेगरेंस आ रही है, ग्रीन एप्पल की फ्रेगरेंस है। और ये कैंडल है आई थिंक 9 दिरहम की, या ये कैंडल 9 दिरहम की है। देन लास्ट बट नॉट द लीस्ट मैंने ये 2 डार्क चॉकलेट्स ली हैं वहाँ से। और ये मिल्क चॉकलेट है विद सॉफ्ट हेज़लनट फिलिंग, और ये एक मिली है मुझे 3 दिरहम की। तो ये 2 मुझे 6 दिरहम की मिली है। तो IKEA से मैंने ये लिया था। गई थी कारफोर, उसके बाद मैं कारफोर गई थी, तो मैं कारफोर से लेके आई हूँ रॉ हनी। मुझे हनी इसका बहुत पसंद है। मैंने आपको बताया था, मैंने इसका सेफ्रन वाला हनी मैं यूज़ कर रही हूँ ऑलरेडी। मेरे पास अभी भी एक है ऑलरेडी। मैं उसके इस तरह के 2 से 3 बॉटल्स तो ख़त्म कर चुकी हूँ। अब मेरे पास एक बड़ी वाली बॉटल अभी पड़ी हुई है, आधी से भी कम थोड़ी सी रह गई है उसमें। तो मैंने सोचा मेरे को सैफरन कह रही हूँ सिनेमन बहुत पसंद है। आई जस्ट लव सिनेमन, तो इस बार मैं सिनेमन वाला हनी लेके आई हूँ। सो आई एम जस्ट एक्साइटेड टू यूज़ इट। ओके, देन ऑर्गेनिक चीज़ें लेके आई हूँ। तो ऑर्गेनिक चीज़ में मैं सबसे पहले जूस लेके आई हूँ। आई जस्ट लव जूसेस। तो ये जूस जो है ये मैंगो जूस है और 100% जूस। तो ये फ्रेश प्रेस्ड जूस है जो कि मैंगो का जूस है। और ये मुझे मिला है 29 दिरहम का। मैं मतलब 28 पॉइंट समथिंग दिरहम का था, बट आई डोंट रिमेंबर कि एग्जैक्टली क्या था, बट 29 दिरहम का लगा लेते हैं। और वो हनी मुझे मिला है 69 दिरहम का, 250 ग्राम। ओके, एक इसके साथ ही साथ एक और जूस लेके आई हूँ मैं, जो कि है
वेजीज का वेजिटेबल का जूस है, अगेन ऑर्गेनिक है। ये लोग थैली देते हैं, इतनी सारी थैलियाँ दे देते हैं ना, कहाँ संभाले इंसान। ऑरेंजेस बाय किए हैं वहाँ से, ये ऑरेंजेस 20 ग्राम के थे तो इतने में लेके आई हूँ। देन मैं वहाँ से चेरी टोमेटोज लेके आई हूँ। ओके इस तरह से चेरी टोमेटोज लेके आई हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को चेरी टोमेटोज बहुत पसंद है और ये ऑर्गेनिक वाले हैं। आई थिंक ये 10 ग्राम के हैं। मैं लेके आई हूँ ये, और ये मुझे नहीं पता इसको क्या कहते हैं, बट ये मेरा फेवरेट है, मुझे बहुत पसंद है और इसकी वजह से मैं ये भी लेके आई हूँ ताकि मैं इन दोनों को इकट्ठे बॉईल करके खाऊंगी। मेरा फेवरेट है ये वाला ग्रीन वाला। एंड अगेन आई डोंट रिमेम्बर कि कितने का था। मैंने एक वहाँ से ये लिया है, और ये ज़ातर क्या बोलते हैं, एग्जॉटिक ज़ातर, ओके एग्जॉटिक ज़ातर वाला लिया है और ये बन टाइप का है। देन मेन चीज़ जो मैं लेने गई थी वो ये थी जिसके पीछे मैं कब से भटक रही थी, और फाइनली आई गॉट दिस इज़ अ लाइटर। ये लाइटर मैंने लिया है इस तरह का। देन मैंने लिया है फेरेरो रोशर, अभी नहीं दिखाऊंगी, नहीं दूंगी, आएंगी बाद में खाएंगे। देन मैंने वहाँ से कुछ फेस पैक्स लिए हैं जो कि 7 हेवन के हैं, और ये फेस पैक्स बहुत अमेजिंग है। बट ये सब जो है ना, ये मैंने आई थिंक हाँ एलोवेरा ये वाला मैंने यूज़ किया हुआ पहले, बट ये जो दो है ना चारकोल और ये चॉकलेट मड मास्क की, ये मैंने दोनों फर्स्ट टाइम लेके आई हूँ। और इससे तो ये बेस्ट सेलिंग का भी अवार्ड समथिंग लिखा हुआ, गोल्ड विनर है वाला पैक, तो चारकोल वाला तो इनको मैं यूज़ करूँगी। और ये जो फेस पैक है वो एक फेस पैक मुझे आई थिंक 8 पॉइंट समथिंग दिराम का मिला था, तो 9 दिराम लगा लेते हैं, 9 दिराम का मुझे एक फेस पैक मिला है। देन मैंने और भी काफ़ी सब स्टॉक किया है कार्डबोर्ड से, काफ़ी लंबा चौड़ा बिल बना था कार्डबोर्ड का, तो मैंने वहाँ से ये बाय किया है जो कि आई डोंट नो इस स्नैक टाइप का जिसमें कि ऑलिव्स भी हैं, और ये काफ़ी अच्छा है, ग्लूटेन फ्री है और बहुत हेल्दी टाइप का स्नैक्स है। तो चिप्स की जगह हम इसे खा सकते हैं और चाय के साथ भी हम इसे खा सकते हैं, तो बहुत यमी है। मैंने वहाँ से कुछ ये प्रोटीन क्रैकर बाय किए हैं, तो ये भी हेल्दी चीज़ ली है। देन मैंने वहाँ से मैमोल डेट सीजन ये लिया है, ये भी स्नैक्स टाइप का है। तो वैसे हम लोग टी तो पीते नहीं हैं और ग्रीन टी के साथ में कुछ खाना पसंद नहीं करती, बट कभी कभी ये सब चलता है। और ये बिस्किट लेके आई हूँ जो कि अगेन ऑर्गेनिक है, ग्लूटेन फ्री, वीट फ्री, एग फ्री, डेयरी फ्री, यीस्ट फ्री और वीगन है ये, तो ये अमेजिंग है, जिसके अंदर ये रसबेरी की फीलिंग भी है। देन लास्ट बट नॉट द लीस्ट मैंने लिया है पास्ता, और ये जो पास्ता ये भी ऑर्गेनिक पास्ता है, और ये पास्ता चिकपी पास्ता है। देन मैंने थोड़ी शॉपिंग करी है ले सॉय करके, ले सॉय पता नहीं क्या बोल रही थी वो, आई कांट प्रोनाउंस इट, ले सॉय आई डोंट नो, कैन यू प्रोनाउंस इट, मैं तो नहीं कर पा रही हूँ। ओके एनीवेज मैंने यहाँ से ये लिए हैं 3, और इसको बोलते हैं बॉम बाथ या बाथ बॉम समथिंग कुछ ऐसे बोलते हैं इसको, हाँ बाथ बॉम, क्या बोलते हैं, आई थिंक इसको बाथ बॉम बोलते हैं। तो इसमें मैंने 3 फ्लेवर्स लिए हैं, अमेजिंग। ये चेरी, वाओ ये तो बहुत अमेजिंग लगा मुझे, डिस्क्रिट फ्रेश ये लिया है, और एक ये है नेचुरल फ्रेशनेस, ये मुझे ओके लगा सो, बट ये मेरे को सबसे अच्छा ही लगा, अमेजिंग बहुत बढ़िया है ये वाला तो यार। ये उसके पास लास्ट पीस था इसका, और ये मुझे एक पीस मिला है 18 दिराम का, और इसके ऊपर टैक्स जो है वो अलग से मैंने पे किया। लास्ट मैंने लिया है मोमोसो जो कि कोरिया की ब्रांड है, मैंने आपको दिखाया था, और इसका स्टोर सिर्फ फेस्टिवल सिटी मॉल जहाँ मैं आज गई थी वहीं पे है। और इवन ये जो है ना लेसोय या इसका स्टोर भी सिर्फ फेस्टिवल सिटी मॉल में ही है और अबू धाबी में है। तो वहाँ से मैंने एक तो ये लिया है ऑरेंज मिंट फ्रेश ब्रीथ स्प्रे,
मैंने कभी एक्चुअली ना कोई ब्रीथ वाला स्प्रे ना यूज़ नहीं किया, तो मैं इसको देख के ना थोड़ी एक्साइटेड हो गई थी, इसलिए मैंने इसे ले लिया। और ये कितने का मिला है मैं और ये कितने का मिला है मैं बिल में से देख के बताती हूँ। और ये मुझे मिला है 8 दिरहम का मिला है मुझे। देन मैंने ये बाय किया है, जो कि नोज़ के ऊपर जितने ब्लैकेट्स हो जाते हैं उसको हटाने के लिए ये लिया है मैंने, नोज स्ट्रिप। और ये मुझे मिला है 3.15 दिरहम का मिला है। एंड लास्टली मैंने ये बाय किया है। कितना इंटरेस्टिंग सा लग रहा है यार, ये कितना इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। ये है बबल टी स्लीपिंग पैच। ओके, तो ये एक फेस मास्क है जो कि स्लीपिंग फेस मास्क है। बोबा मिल्क टी स्लीपिंग पैक और ग्रीन टी भी है इसके अंदर, ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है। ये मुझे मिला है 16 दिरहम का। तो ये सब चीज़ें आज मैं बाय करके आई हूँ और ओवरऑल मैंने बहुत सब कुछ बाय कर लिया। और जो आज मैंने आपको सिनेमन दिखाया ना, जैसे मैंने आपको बताया सिनेमन मेरा फेवरेट है और मैंने सिनेबन कभी ट्राई नहीं किया था, बट आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी और अकेली थी, क्योंकि सिनेमन मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है, इसलिए कभी वो ट्राई भी नहीं करने देते हैं मुझे। तो इसलिए अकेले होने का फ़ायदा मैंने उठाया और आज इसको जाके ट्राई ही कर लिया, जबकि मुझे स्वीट चीज़ें इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है। बट एज़ पर सजेस्टेड, मेरी फ्रेंड ने सजेस्ट किया था, तो उसने मुझे बोला था कि वो कम स्वीट होगा तो वो ट्राई करिए, तो मैंने वही जाके ट्राई किया, तो मुझे बहुत यम्मी लगा। तो चलो गाइज, ये था मेरा आज का व्लॉग। आई थिंक ये व्लॉग काफ़ी लंबा हो गया है और आप लोगों ने एंजॉय किया होगा, मेरे साथ बहुत घूमे होंगे, आप लोग भी थक गए होंगे, मैं भी बहुत थक चुकी हूँ। तो चलिए इस वीडियो को एंड कर लेते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, बट प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल। जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, वो लाल बटन है ना उसको प्रेस करके, और उसके साथ एक घंटी का बटन है उसे भी दबा दीजिए, ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास जाती रहे। तब तक के लिए स्टे हैप्पी एंड लुक ब्यूटीफुल फ्रेंड्स। बाय, टेक केयर।